अच्छा ये बताइए, तो बड़ी अनोखी कावड़ है, बुलडोजर ही आपने कावड़ में उतार दिया। हाँ जी, हमारे योगी बाबा को बुलडोजर पसंद है तो हमें भी बुलडोजर ही पसंद है। हमें भी बुलडोजर ही पसंद है। बुलडोजर पसंद है। हाँ, यानी जो माफिया गर्दी करेगा बुलडोजर चलेगा। यानी आप ये चाहते हो कोई भूले ना, बुलडोजर तैयार है। तैयार है जी, तैयार है। अगर किसी ने गड़बड़ कर दी तो काम होगा, रातों रात तो करवा देंगे तो काम, रातों रात।